सभी भाइयों को अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मैं इमरान खान फिर से आपका इस्तकबाल करता हूं भोपाल पिजन्स के अंदर। और आज हम आए हुए हैं एसएस गोट फार्म, जिसमें सरवर भाई हमारे साथ मौजूद है। सरवर भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई। सरवर भाई, आपका नंबर और आज कौन सी नस्ल के बकरे का शौक करा रहे हैं वो मेरे को बताइए। भाई ये मेरे पास कोटा बकरा है। ये वाला? जी। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये कितने साल का है अभी? भाई इसने अभी चौथे दांत निकाले। 4 दांत, मतलब कि हाँ, 1.5 साल से ऊपर का? हाँ, ये 18 महीने के लगभग। 18 से 20 महीने के। 38 प्लस हाइट है इसकी। 38 प्लस जी। और नल्ली से भरा है कि अपने? नहीं, अभी तो ये नॉर्मल है, मुंह से ही खा रहा है। अच्छा, मुंह से खा रहा है। हाँ, अपने पास मुंह से खाने वाले जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त। और अपने पास मुंह से खाने वाले जानवरों के पलाई का भी इंतज़ाम है। जी जी जी। तो ये सेलेबल है अपना? ये जी फोर सेल है अभी। फोर सेल है जी। और डिलीवरी तो अपनी माशाल्लाह ऑल ओवर इंडिया हो जाएगी? जी भाई, ऑल ओवर इंडिया हो जाएगी अपनी डिलीवरी। एक बार गौर से ऑफ करवा दें इसका, क्योंकि हमारे इधर जगह थोड़ी सी कम है। माशाल्लाह बहुत ही ये चौथे दांत निकाल रहा है भाई। जी। 4 दांत अभी ये इसने लगाए हैं। ये देखिए आप। ये जब इस साइज के हो जाएंगे तो ये 4 दांत पूरे हो जाएंगे। जी हाँ। अभी निकाले हैं तकरीबन इसने महीने भर पहले। सर भाई, इसका वेट और बता दीजिए मेरे को, वेट कितना है? भाई इसका तकरीबन अभी 65 से 70 केजी है। 65 से 70? जी। अपन काटा करवाए तो हो सकता है कि ऊपर निकल जाए, लेकिन अपन पार्टियों को वेट कम ही बताते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पार्टी के पास वेट ज़्यादा पहुंच जाए जी, जिससे पार्टी खुश हो जाए। और ऐसा लग रहा है अभी आपने खाना वगैरह खिलाया नहीं है इसको? जी भाई, अपन ज़्यादातर कोशिश ये करते हैं। अभी आप भी आए तो मैंने आपसे ये कहा कि भाई जिस कंडीशन में बकरे हैं आप वीडियो वही ओपन करें। क्या है, अपन पानी वगैरह पिलाएं, फिर जबरन को बकरे को मोटा दिखाएं, कोई मसला नहीं होता। कुर्बान ऐसा भी होता है जी कि बकरे को पानी पिला के हाँ, मतलब कुछ होता है किसी को, मैं कमेंट्स करना नहीं चाहूँगा। ये मेरी सोच है कि भाई जिस आज कंडीशन में बकरा है पार्टी को उसी कंडीशन में अपन वीडियो बना के दिखाएं, क्योंकि कुर्बानी की चीज़ है भाई। अगर ज़रा सी भी कुछ बात होती है तो किसी इंसान का अपनी ज़ात से दिल ना दुखे बस। बिल्कुल सही सरवर भाई जी। वाकई आपने बहुत अच्छी बात कही है। और देखिए साहब, इसका नाम क्या है? भाई इसका नाम अभी अपन ने शेरा रखा है। शेरा? जी। ये देखिए साहब, तो फ्रेंड्स कैसा लगा ये वीडियो बताइएगा। ये कोटा नस्ल का शेरा, कोटा बकरा शेरा जिसका नाम है, देखिए आप। और इंशाल्लाह भोपाल की ऐसे ही बेहतरीन बकरे मैं आपको दिखाता रहूँगा। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को ऐसे ही बकरे देखने के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। तो ये आपको थोड़ा सा और दिखाया जा रहा है छोड़ के, क्योंकि उधर जगह कम थी। नेक्स्ट